ये देख सकते हैं, इसमें पिक्चर सही आ रहा है। ठीक है, इसमें साउंड प्रॉब्लम है, साउंड आ रहा है लेकिन साउंड में हमिंग है, खरखराहटपन है, बहुत ही ज़्यादा। हम दिखा रहे हैं, देखिए यहाँ पर इसका चिक लगाते हैं और लगाने के बाद देखिए इस तरह से, ठीक है, किस तरह से साउंड आ रहा है देख सकते हैं। साउंड के साथ एक आवाज़ भी है अलग से, साउंड को देख सकते हैं। और रिमोट से कम करने के बाद देखिए, साउंड रिमोट से कम करने के बाद भी किस तरह से साउंड आ रहा है। साउंड को आप सुन सकते हैं। तो इस साउंड को निकाल देने से भी साउंड देख सकते हैं और पिक्चर सही चल रहा है। तो इसमें साउंड में देखना है क्या प्रॉब्लम है। ठीक है, तो साउंड में चलते हैं, बोर्ड में खटते हैं, क्या हुआ बोर्ड में देखना पड़ेगा। टीवी को बंद करते हैं और बोर्ड को निकालते हैं, सामने में टांगते हैं, इसको देखते हैं। और ठीक है, अब इसको बोर्ड को पलटते हैं। देख सकते हैं कि पूरा कंडेंसर से लगाया गया है, इसमें मेहनत किया गया है। आईसी भी नया है, साउंड आईसी है, ये कंडेंसर भी नया नया लग रहा है, फिर भी ये सोल्व नहीं हुआ है लग रहा है। ठीक है, तो साउंड में सप्लाई चेक करते हैं, 15 वोल्ट आना चाहिए। इसको बोर्ड को पलट देते हैं। ठीक है, देखते हैं सप्लाई को, क्या है सप्लाई। मीटर को दूसरे डीसी मोड पर रखते हैं और ये ठीक है, तो ठीक है। और ये है आपका, ये तो आपका 110 वोल्ट है, ये तो ठीक है, आपको इससे कुछ लेन देन नहीं है। और ये 26-27 वोल्ट है, ये आपका 11 वोल्ट 10 वोल्ट आ रहा है। ठीक है, और ये आपका साउंड के लिए है 15 वोल्ट, ये भी सप्लाई ठीक है। यहाँ सप्लाई यहाँ से यहाँ जा रहा है। ठीक है, और यहाँ से एक दिया हुआ है आपका, यहाँ पर आ गया। ठीक है, और सप्लाई अब यहाँ से यहाँ आ गया है। और सप्लाई ये है, ठीक है, और ये सप्लाई फिर यहाँ से यहाँ आ चुका है। और यहाँ से ये और ये स्पिन में जा रहा है, आप देख सकते हैं स्पिन में है। तो सप्लाई तो सही है। ठीक है, सप्लाई इसका सही है। तो प्लग को निकालते हैं। सबसे पहले आप, अगर आपके पास आईसी है नया, तो आप नया आईसी लगा के देख सकते हैं। तो ये सप्लाई का एक कंडेंसर है, ये
यहाँ पर ये कंडेंसर चेंज कर सकते हैं आप। ये आईसी चेंज करने के बाद ठीक हो जाना चाहिए, नहीं तो कंडेंसर है सप्लाई का ये। फिर ये आपका जहाँ से जैक आउट होता है यहाँ पर तो कंडेंसर दिया हुआ है, इस कंडेंसर को भी आप चेक करके देख सकते हैं, ठीक है। और भी सब कंडेंसर है, वो बारी बारी चेक करके चेंज करके साउंड को सुनना होगा, ठीक है। लेकिन हम अभी इधर कुछ नहीं करेंगे, इधर मेहनत कर चुका है अगला जो भी। हम दूसरा तरफ थोड़ा जाएंगे एक बार और मीटर को बजर मोड पर रखेंगे, ठीक है। बजर मोड पर रखने के बाद ये आप देख रहे हैं जो ऑडियो इन होता है और जो वीडियो इन होता है, तो एक तो ग्राउंड रहता है, एक तो वीडियो का रहता है। यहाँ पे 3 पिन दिया हुआ है, देख सकते हैं। तो ये ग्राउंड हो गया मान लीजिए, और ये तो ये ठीक है, ये शॉर्ट नहीं है, ये वीडियो हो सकता है, ठीक है। और ये क्या ग्राउंड है? नहीं, यही तो ऑडियो है लग रहा है, यही ऑडियो है, ये ग्राउंड है, ठीक है। तो ऑडियो में ये बीप की आवाज़ आ रही है, आप सुन सकते हैं बीप की आवाज़। इस ऑडियो में बीप की आवाज़ नहीं आनी चाहिए, ठीक है। यानी ऑडियो सेक्शन शॉर्ट हो चुका है। जो ऑडियो हम जैक से इन करते हैं वही वाला ऑडियो का ये वीडियो है, देख सकते हैं कि ये वीडियो है, ठीक है। तो ये ऑडियो है, देख सकते हैं, ये ऑडियो पिन पे गया हुआ है। ये है ग्राउंड, आपका ग्राउंड हो चुका है। तो हमको इस लाइन को पकड़ के जाना है, देख सकते हैं। यहाँ से एक दिया हुआ है, यहाँ से यहाँ एक दिया हुआ है, फिर जाके आपको तो ये कहीं ग्राउंड नहीं हुआ। ये देखिए जाके यहाँ पर ये प्रिंट देख रहे हैं, जा रहे हैं, ये प्रिंट को पकड़ के आप प्रिंट को पकड़ के जाइए। देखिए ये ऑडियो का यही है जैक जिसमें लगता है, यही पिन है। और इसमें से ये और इसमें से इसमें आ रहा है पिन, यही एक दिया हुआ है। यहाँ पर देख सकते हैं ये 2 रेजिस्टेंस दिया हुआ है, एक रेजिस्टेंस को ग्राउंड किया गया है, ठीक है। यहाँ से दे के ऑडियो को यही पिन से यहाँ देखे ग्राउंड किया गया है। और ये एक पिन आपका देख सकते हैं ये आईसी में जा रहा है, ठीक है। तो आईसी वाला पिन को छोड़ते हैं, इसको देखते हैं ये क्या शॉर्ट बता रहा है। शॉर्ट बताता होगा तो इसको हम निकाल देंगे, ओपन करके देखेंगे। ऑडियो देख सकते हैं ये, तो ये तो ऑडियो का है, लेकिन ये देख रहे हैं ये भी ऑडियो का है, देख सकते हैं। बीप की आवाज़ आ रहा है, बीप की आवाज़ आ रहा है। और ये ग्राउंड किया हुआ है, इसमें है ग्राउंड, आप देख सकते हैं। ये जो है जो मोटा प्रिंट आप देख रहे हैं, इसमें ग्राउंड किया हुआ है ये। तो हम इसको ग्राउंड जो है रेजिस्टेंस उसको हटा देंगे, उसके बाद देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। आप देख सकते हैं ये पिन में शॉर्ट बता रहा है, ठीक है। तो ओपन करते हैं इस रेजिस्टेंस को, और ओपन करने के बाद देखते हैं क्या हो रहा है। कभी कभी क्या होता है कि ये वीडियो वाला भी शॉर्ट हो जाता है, ग्राउंड किया रहता है, और ये वीडियो को भी ख़राब कर देता है ये, ठीक है।
मेरा अभी ऑडियो प्रॉब्लम है, ये देख सकते हैं। ये रेजिस्टेंस को ओपन, ये रेजिस्टेंस है और इसका बगल में वो वीडियो का है, ऑडियो का होगा सिग्नल जो जाएगा, लेकिन इसको हम निकाल ही देते हैं क्योंकि ये ऐसा नहीं रहना चाहिए, पूरी तरह शॉर्ट बताया जाए। ठीक है, और निकालने के बाद इसको हम सेट को चालू करके देखेंगे। देख सकते हैं यही रेजिस्टेंस है। ठीक है, ये ब्राउन है, ग्रीन है और ब्लैक और गोल्डन है। ठीक है, तो इसको मीटर से भी चेक कर लेते हैं। देख सकते हैं ठीक है, इसको निकाल ही देते हैं और इसके बाद देखते हैं, कनेक्शन फिर से करते हैं। सबसे पहले ये ऑडियो का जैक लगाते हैं। ठीक है, और ये ऑडियो का दूसरा जैक है। ठीक है, और सब लगा देते हैं। उसके बाद देखते हैं, ये पैनल है। ठीक है, और ये जाके आपका ऑडियो वीडियो का है और इसको हम सुनते हैं साउंड सही हुआ कि नहीं। ठीक है, तो इसमें लाइन दे चुके हैं, देख सकते हैं इसमें, और साउंड देख सकते हैं ये सही हो चुका है। तो इसको हम आपको जैक लगा के दिखा रहे हैं, साउंड सही हुआ है। आप देख सकते हैं इसका साउंड लगाते हैं। सबसे पहले इसमें आपका साउंड कुछ प्रॉब्लम है, साउंड नहीं आ रहा है। साउंड का बढ़ा के देखते हैं यहाँ से। तुम्हारे ही दिन है, तुम्हारी ही दिन है, तुम्हारी राह में कृपा दृष्टि सब में है, तुम्हारी कृपा दे। ठीक है, पहले से साउंड सही हो चुका है। ठीक है, नारायण प्रभु पहले ज़्यादा हानि था, लेकिन अभी सही हो चुका है। ठीक है, पावन करूँगा, इसको देख सकते हैं रेजिस्टेंस की वजह से हो रहा था, हमिंग उस वक्त ज़्यादा था। ठीक है, अभी सही हो चुका है। सही चल रहा है। टीना को शादी के मंडप पर खड़ा छोड़ दूंगा और उसके जिम्मेदार तुम होगी। मैंने तुम्हारे सर की कसम खाई है पूजा, मैं शादी सिर्फ उस दिन करूंगा जिस दिन तुम किसी और से शादी करोगी। ठीक है, तो रेजिस्टेंस की वजह से हो रहा था, अधिक कमिंग आ रहा था इसमें, फटा हुआ साउंड। ठीक है, तो रेजिस्टेंस ओपन कर दिए हैं और
सही चल रहा है। ठीक है, तो आप ऐसे ही एक रेजिस्टेंस ओपन करके देख सकते हैं कि साउंड सही हो रहा है कि नहीं। और रेजिस्टेंस हो तो आपके पास ज़रूर लगा के देखिए नया रेजिस्टेंस। ठीक है।